नमस्कार, Online India PSG Channel में आपका स्वागत है हर वेक्ति जानना चाहता है कि उसका प्रविश्य कैसा रहेगा तो आज हम आपको बताएंगे कि आपके आने वाला वर्श यानि की 2018 कैसा रहेगा तो प्लीज आप हमारा Online India PSG Channel सबक्राइब करें तो हम बताते हैं कि राश्वी फल के अनूसार आपका आने वाला साल कैसा रहेगा व्रुषब राश्वी व्रुषब राश्वी वालों के लिए जनवरी में थोड़ी अशान्ति रहेगी विरोधिकारों में बाथ हडा लेंगे वाहन से कष्ट हो सकता है प्रतिष्ठा में थोड़ी कमी फिर बाद में काफी सुदार होगा फरवरी मा कारोबार में सुधार होगा, धन सुक की थोड़ी हानी रहेगी, भोजन में अरूची रहेगी, भय तथा बने का बिगणने के योग है, महीने के अंत में काफी सुधार होगा, पुन्य संसकारों में व्रिद्धी होगी, मार्च मैना, गरेलु कला, स्वास्थे में गड़बडी और स्थान करण की हानी होगी किन्तु लाब में भी वृद्धी होगी अपमान का थोड़ा बहुत खत्रा होगा अप्रेल मा इस्ट मीत्र से काफी लाब होगा मित्रवर्ग से सयोग प्राप्त होगा गरेलु कल अशांती और अशांती से तरस्त रहेंगे शक्ति म में वृद्धी होगी सरल में स्वभाव होगा मैं मैं weighing धन की कमी रोजगार में बाठा स्वास्थ में कुछ परिशानी रहेंगी सुब उट्सव का आयजन होगा स्ठीपत से भाग्ये का लाब मिलेगा शंतान की शिक्षा धंदे में खर्च होगा अब बात करते है जुनमा शारेरिक पेडा रहेगी, धरम और धेरे से कस्ट की कमी होगी, फिर पत्परतिष्टा में सुधार होगा, नएकार्यों का आरम होगा जुलाई मा, भाग्य उन्नति के साधन प्राप्त होंगे, यात्रा की योग है, देव गुरु जनों का सहयोग मिलेगा, सम्मान की प्राप्ति होगी, शत्रुओं से मुक्ति मिलेगी अगस्त मा, पुझी की कमी से मन चिंतित रहेगा, शत्रु हानी के आसार है, पारिवारी कले और संतान से कष्ट रहेगा सितम बर्मा, अपने लक्षे पर मजबूत रहे, प्यापार के देशा बदलेगी, घरेलू जंजटों से बचे, स्वजनों का ध्यान रखे, विश्वासगात हो सकता है शत्रों में वृद्धी होगी, अब बात करते हैं अक्टुम बर्मा की ये मा जिन्ता के साथ शुरू होगा, और मध्य में काफी लाब मिलेगा, नविन वेवसाई का आरंभ होगा अब बात करते हैं नवंबर मा की, परिवार से विरोध और जगडे, धन भाव से काम बिगड जाएगा स्त्री वा संतान थोड़ा बहुत कष्ट मिलेगा, अब बात करते हैं दिसंबर मा की, सामन्य लाब होगा स्रेश्ट जनों के सयोग से उन्नती होगी, मान प्रतिष्टा बढ़ेगी, कीन्तु मन मानी ना करें कुल मिला के व्रिशिक रासी वाले के लिए आने वाला साल मिला जुला रहेगा